أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وقال أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هاذم اللذات. محترم بزرگو بھائیو اور پردنشین باعزت ماؤں اور بہنوں، آج میں اس خطبہ جمعہ کے ذریعے سے ایک ایسے موضوع پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں، اور موضوع ہم میں سے ہر ایک کی زندگی سے جڑا ہوا ہے، اور آپ نے اس موضوع کا انداز لگا لیا ہوگا جب آپ نے خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی آیتیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنی. محترم حضرات، وہ موضوع ہے موت کی یاد اور اس کی تیاری. حضرات، موت کس کو کہتے ہیں؟ ہم میں سے کوئی ایسا انسان نہیں ہوگا جو موت کو نہیں جانتا ہے. موت تو ہم میں سے ہر کوئی جانتا ہے کہ موت اس کو کہتے ہیں کہ جاندار کے جسم سے، ذی روح کے جسم سے، مخلوق کے جسم سے روح کا پرواز کر جانے کو موت کہتے ہیں. حضرات گرامی، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہی ہے، موت کی لذت اس کو چکھنی ہی ہے. کل نفس کہا کہ ہر نفس کو، نفس سے مطلب صرف یہ نہیں کہ انسان، وہ مخلوق، حیوان، درند، پرند، چرند، سب مخلوق میں شامل ہے، سب کل نفس میں شامل ہے، لیکن فرق اتنا ہی ہے دوسرے مخلوقات اور انس و جن میں، فرق اتنا ہی ہے موت کے سلسلے میں کہ تمام مخلوقات جو حیوان ہیں، نباتات ہیں، ان کا خاتمہ ہو جاتا ہے موت کے ساتھ ہی ساتھ، ان کا خاتمہ ہو جاتا ہے، ان کی کوئی دوسری زندگی نہیں ہوتی. لیکن انس و جن کے لیے موت کسی خاتمہ کا نام نہیں ہے،
इंस व जिन के लिए मौत है दूसरी जिंदगी के आगाज का। इसीलिए हजरात मौत ये मौजू बहुत अहमियत के हामिल है। मैं आपके सामने मौत के सिलसिले में कि मौत को कैसे याद किया जाए और उसकी कैसी तैयारी होनी चाहिए, इस सिलसिले में आपके सामने कुछ बातें अर्ज करूंगा। हजरात गिरामी, मौत एक ऐसी चीज है जिसने किसी को नहीं बख्शा, चाहे वो सालिहीन हो, औलिया हो, ताबीईन हो, तबे ताबीईन हो, अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम हो, मौत ने किसी को नहीं बख्शा, हर किसी को मौत ने अपने शिकंजे में लिया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कुरान मजीद के अंदर, वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल खुल्द, वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल खुल्द, ए नबी हमने आपसे पहले किसी को दायमी जिंदगी नहीं आता की। दायमी जिंदगी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी को आता नहीं की। अगर दायमी जिंदगी किसी को मिलती तो प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलती। हजरात जब मौत किसी इंसान को, किसी मखलूक को नहीं बख्शती तो उस मौत के लिए हर इंसान को चाहिए कि वो तैयार रहे, वो मौत के लिए तैयार रहे। हजरात आदमी जहां कहीं भी हो, किसी भी हालत में हो, चाहे खुश हो या गमगीन हो, मालदार हो, फकीर हो, बादशाह हो, जो भी हो, मौत जरूर बजरूर उसके पास अपने वक्त मुकर्ररा पर आ पहुंचेगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अइनमा तकूनू युद्रिकुमुल मौत, तुम जहां कहीं भी रहो मौत तुम्हें आकर ही रहेगी, मौत तुम्हारे पास पहुंच जाएगी। अइनमा अइनमा तकूनू युद्रिकुमुल मौत, फिर आगे कहा वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा, अगर तुम मजबूत किले में भी बंद क्यों ना रहो, मौत का जब वक्त आ जाएगा तो तुम्हें उसके शिकंजे में आना ही है। मौत से आदमी कितना भी भागने की कोशिश क्यों ना करे, आदमी भाग नहीं सकता। फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफिर्रूना मिन्हु फइन्नहु मुलाकीकुम, ए नबी आप कह दीजिए इन्नल मौत अल्लज़ी तफिर्रूना मिन्हु, वो मौत जिससे तुम फरार इख्तियार करने की कोशिश कर रहे हो, ऐसी बात नहीं है तुम फरार इख्तियार नहीं कर सकते, तुम भाग नहीं सकते, फइन्नहु मुलाकीकुम, वो तुम्हें आकर ही रहेगी, तुम्हें उससे मिलना ही है। तो हजरात यह है मौत की हकीकत। हजरात जब हम जानते हैं कि मौत हर एक को आएगी, इसमें किसी को शक नहीं है, उसके बावजूद इंसान को दुनियावी जिंदगी से इतनी मोहब्बत है, सुभान अल्लाह, अगर उसको 1000 साल की भी उम्र दी जाए वो और जीने की कोशिश करेगा, और जीने की तमन्ना करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान की एक ख्वाहिश और इंसान की इस तमन्ना को उजागर करते हुए आयत में फरमाया, कुरान मजीद की आयत में फरमाया यवद्दु अहदुहुम लौ युअम्मरु अल्फसना, यवद्दु अहदुहुम लौ युअम्मरु अल्फसना, उनमें से हर एक की ख्वाहिश यह होगी कि उसको 1000 साल की भी उम्र दी जाए, अगर उम्र नूह भी उसको दी जाए तो इत्मीनान बख्श नहीं होगा। तो सुभान अल्लाह, इंसान को जिंदगी से, ये दुनियावी जिंदगी से इतनी मोहब्बत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया इसी बात को उजागर करते हुए कि ला यज़ालु क़ल्बुल कबीर शाबन फितनतैन, ला यज़ालु क़ल्बुल कबीर शाबन फितनतैन, कि आदमी बूढ़ा हो जाता है लेकिन उसका दिल जवान रहता है दो चीजों में। आदमी का जिस्म तो बूढ़ा हो जाता है लेकिन दो ऐसी चीजें हैं जिसमें उसका दिल जो है ना जवान ही रहता है। सबसे पहले फरमाया फी हुब्बी दुनिया, फी हुब्बी दुनिया, के दुनिया की मोहब्बत में, दुनिया की मोहब्बत से सब कुछ आ जाता है उसके अंदर, यानी दुनिया में ज्यादा से ज्यादा ज्यादा जीने की तमन्ना, दुनिया के अंदर जीने के लिए माल व मता ज्यादा से ज्यादा इकट्ठा करने की ख्वाहिश, ये सब इसके अंदर शामिल है। फिर फरमाया दूसरी चीज क्या है, व तूलिल अमल फी तूलिल अमल फी तूलिल अमल, यानी तमन्नाएं आरजुएं, इंसान अगर 50 साल की जिंदगी उसको मिलनी है तो अपनी प्लानिंग इतनी करता है कि 100 साल भी पार हो जाए, 1000 साल भी चली गुजर जाए, तो सुभान अल्लाह इंसान की तमन्ना और इंसान की ख्वाहिश दुनिया से इतनी लगी हुई रहती है, और ये फितरी बात है, और ये फितरी बात है। बल्कि हम दुआएं भी करते हैं अल्लाह तुम्हें लंबी उम्र दे, अल्लाह आपको लंबी उम्र दे, इस तरह की हम दुआएं भी किया करते हैं।
तो हजरत उसके बाद फरमाया कि मौत, मौत एक इबरत है। मौत किसका नाम है? मौत एक इबरत का नाम है, मौत में सबक है, मौत में हम में से हर एक इंसान के लिए दर्स है। मौत कोई खिलौना का नाम नहीं है। सुभान अल्लाह, हमारे सामने जब हम किसी आदमी को मरते हुए देखते हैं तो गोया कि हम अपने दिल से महसूस करते हैं कि मुझे भी उस जगह जाना है। और जो आदमी यह एहसास अपने अंदर रखेगा तो समझिए कि उसका ईमान मरा हुआ नहीं है, सोया हुआ नहीं है, उसका ईमान जगा हुआ है, उसका ईमान ताजा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज को बार बार सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को याद दिलाते थे, वक्तन फवक्तन, जब भी वक्त आता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद दिलाते थे। एक मरतबा का वाकिया है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, एक यहूदी का जनाजा गुजर रहा है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अतराफ जो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन बैठे हुए थे, उन्होंने देखा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए। सहाबा ने फरमाया कि या रसूलल्लाह, ये तो यहूदी का जनाजा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलैसत नफ्सा, क्या वो कोई नफ्स नहीं है? क्या वो कोई इंसानी जान नहीं है? चाहे आदमी यहूदी हो, नसारा हो, हिंदू हो, जो भी हो, वो तो एक नफ्स है। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त सहाबा को ये दर्स देना चाहते थे कि मौत की हैबत, जी हाँ, हर एक के पास होनी चाहिए। इसी तरह का वाकया एक ये भी है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान में मौजूद थे, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहु अलैहिम अजमईन भी आपके अतराफ बैठे हुए थे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे, आपके दस्ते मुबारक पर एक छड़ी थी, एक छोटी सी लकड़ी थी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन की तरफ, मिट्टी की तरफ देख रहे हैं और उस छड़ी से, उस लकड़ी से कुरेद रहे हैं, उस लकड़ी से कुरेद रहे हैं मिट्टी को। और रावी हदीस फरमा रहे हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी है, यहां तक कि जमीन और मिट्टी तर हो गई। फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा कि सहाबा में एक तरह से खामोशी छा गई है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से फरमाया नसीहत करते हुए, या इख्वानी लिमिथली हादा, या इख्वानी लिमिथली हादा फाइद्दू, या इख्वानी लिमिथली हादा फाइद्दू, कि ऐ मेरे भाइयों, इस मरहले के लिए तुम तैयारी में लग जाओ, इस मरहले के लिए, इस मंजिल के लिए तुम तैयार रहो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त भी सहाबा इकराम की मौत की याद ताजा कर दी। हजरात, मौत जब नसीहत है तो आदमी वाकई इससे नसीहत पकड़ता है। हमने अपने खानदानों में देखा होगा कि आदमी बेदीन रहता है, नमाज से दूर, जी हां, दूसरे आमाल से दूर, लेकिन अचानक जब उसके घर में किसी आदमी की मौत वाकई हो जाती है तो उसकी जिंदगी में एक तब्दीली आ जाती है, वो मस्जिद का रास्ता पकड़ लेता है, उसकी जिंदगी में यूं कहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत करने की ख्वाहिश पैदा हो जाती है। जब वो आदमी अपने घर में खुसूसन किसी की मौत या अपने अकरीबा में से किसी की मौत को वो अपनी आंखों से देखता है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाया कफा बिल मौती वाइदा, कि मौत आदमी के लिए नसीहत करने का बहुत जो बड़ा सामान है। यानी आदमी तकरीरें बहुत सुनता है, जी हाँ, वाज नसीहतों की बातें बहुत कुछ सुनता है, किताबें पढ़ता है, लेकिन उतना ज्यादा असर नहीं करता जितना कि वो किसी की मौत को अपने आंखों के सामने वाकई होते हुए देखता है। तो हजरात, ये है मौत। उसके बाद आइए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोमिनों से ये कहा, बल्कि इसी तरह रहने के लिए कहा कि मोमिन हमेशा तैयार रहे, मोमिन किसी गफलत का शिकार ना हो, ये ना समझे, ये ना सोचे कि चलो अब तो मेरी उम्र 30 साल है, चलो अब तो मेरी उम्र 40 साल है, आओ 30 साल जी लूंगा, 70 साल का जब मैं हो जाऊंगा तब मस्जिद का रास्ता इख्तियार करूंगा, हाँ, सूद खोरी से बाज रहूंगा, अब इंजॉय कर लूं। सुभान अल्लाह, ये फरेब है, ये शैतान का फरेब है, शैतान का धोखा है। क्यों? आदमी नहीं जानता कि उसकी मौत कब आ जाए, आदमी नहीं जानता कि उसकी मौत कब उसे
आले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कुरान मजीद के अंदर, वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत, कि किसी नफ्स को इस बात की कोई खबर नहीं कि दुनिया के किस खत्ते में उसकी मौत वाकई होगी, किस हालत में उसकी मौत आएगी, कोई आदमी नहीं जानता। चुनांचे हर आदमी को चाहिए कि वो तैयार रहे मौत के लिए। अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा फरमाते थे, इदा असबहत फला तंतज़िर अल-मसा व इदा अमसैत फला तंतज़िर अस-सबाह, कि जब तुम सुबह करो तो शाम का इंतजार ना करो, और जब तुम शाम करो तो सुबह के इंतजार में ना रहो। यानी सहाबी जलीलुल क़द्र सहाबी ये नसीहत देना चाह रहे हैं कि आदमी को हमेशा तैयार रहना चाहिए, आदमी हमेशा तैयार रहे मौत के साजो सामान को साथ में लेकर। हजरात, मौत को हम याद कर सकते हैं इस तरह से कि हमें चाहिए कि हम ज्यादा से ज्यादा मकाबिर कब्रिस्तान की जियारत करें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुंतु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर अला फ़ज़ूरूहा, कि लोगों सुनो, मैंने तुम्हें इससे पहले कब्र की जियारत करने से मना किया था, अब तुम जियारत करो। फिर आगे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी वजह से होगा ये कि आदमी का दिल पत्थर दिल नरम हो जाएगा, आदमी का पत्थर दिल मोम में तब्दील हो जाएगा। तो सुभान अल्लाह, आदमी को चाहिए ज्यादा से ज्यादा कब्रिस्तान की जियारत करे। हजरात, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां मौत के बारे में सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को नसीहत की है बहुत सारे तरीके से, उसमें एक तरीका यह भी था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि आदमी को चाहिए कि वो हर इबादत को अपनी जिंदगी की आखिरी इबादत समझ कर करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सल्ली सलातन मुवद्दिअ, सल्ली सलातन मुवद्दिअ, तुम इस तरह से नमाज पढ़ो गोया कि वो नमाज तुम्हारी आखिरी नमाज है, आखिरी सजदा है, आखिरी रुकू है। आदमी जब इस तरह की कैफियत रखकर इबादत करेगा तो सुभान अल्लाह, वो आदमी कितना खुशू व खुजू के साथ नमाज पढ़ेगा। हजरात, दुनिया की जिंदगी बहुत ही मुख्तसर है, दुनिया की जिंदगी बहुत ही मुख्तसर है, गोया कि इस जिंदगी हमारे लिए एक सफर है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुन फि दुनिया कअन्नका गरीब औ आबिरु सबील, तुम दुनिया में जिंदगी इस तरह गुजारो कि तुम एक अनजान आदमी हो, या तो तुम बस उस आदमी की तरह हो जो आदमी बस राह से गुजर रहा हो, जो आदमी राह से गुजर रहा हो, यानी कि मुसाफिर। हम जानते हैं मुसाफिर सफर करने से पहले ये कोशिश करता है, ज्यादा से ज्यादा ये कोशिश करता है कि मेरे पास मुख्तसर से मुख्तसर सामान हो। जी हां, वो ये चाहता है कि बस बैठने लेटने के लिए एक जगह मिल जाए, खाने पीने के लिए बस उसकी एक सुविधा हो। जी हां, बस इतना ही चाहता है और मैं मंजिल मकसूद तक पहुंच जाऊं। तो सुभान अल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी ख्याल को जो है ना इस हदीस में फरमाया कि आदमी को चाहिए कि वह आदमी एक मुसाफिर की तरह जिंदगी गुजारे, उसकी मंजिल आखिरत हो, उसकी मंजिल क्या हो, आखिरत हो। हजरात, हुकमा का एक कौल है, यानी बुजुर्ग लोगों की कोई कोई बात बहुत अच्छी बात होती है और उनकी बातों को हम उस वक्त तक ले सकते हैं जब तक हदीस और कुरान के साथ ना टकराए। तो किसी ने फरमाया कि आदमी के दो घर होते हैं, आदमी के दो घर होते हैं, एक जमीन के ऊपर और एक जमीन के नीचे। आदमी के दो घर होते हैं, एक जमीन के ऊपर एक जमीन के नीचे। तो सुभान अल्लाह, आदमी इतना गाफिल है कि ऊपर जमीन के ऊपर वाला जो घर है उसके पीछे ज्यादा पड़ जाता है, उसकी अहमियत उसके दिल में ज्यादा होती है, और वो घर जो अबदी घर है उसके लिए उससे वो बहुत गाफिल रहता है। तो हजरात, हम सबको चाहिए कि उन तमाम चीजों को हम अपनाएं जिससे हम मौत को ज्यादा से ज्यादा याद कर सकते हैं, और वो तमाम साजो सामान हम अपनाएं जिसके जरिए से हम मौत के लिए तैयार हो सकते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मौत को ज्यादा से ज्यादा याद करनी चाहिए। आपने फरमाया कि अक्सिरु ज़िक्र हाज़िमिल लज़्ज़ात, मौत को ज्यादा से ज्यादा, लज्जतों को ज्यादा से ज्यादा खत्म करने वाली मौत को तुम याद किया करो,
लज्जतों को खत्म करने वाली चीज है ये मौत। जब आदमी मौत को ज्यादा से ज्यादा याद करेगा, ये दुनिया के जो रंग हैं, ये जो ऐश व इशरत की जिंदगी है, इसमें आदमी ज्यादा पढ़ के दुनिया आखिरत को नहीं भूल जाएगा, बल्कि आखिरत उसका असल बनाकर रखेगा अपनी जिंदगी में। तो हजरात, ये मौत की याद के बारे में कुछ बातें थी। अब आइए मैं मुख्तसर से वक्त में आपको कुछ निकात की रोशनी में मौत के लिए कैसे हम तैयारी करें उस बारे में मैं कहना चाहता हूं। सबसे पहला नुक्ता जो है, हम मौत की तैयारी किस तरह से करें। हम मौत की तैयारी इस तरह से करें कि हम इबादतों से, इबादत बंदगी से, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रियाजत व बंदगी से हम अपने आप को गाफिल ना रखें, खुसूसन फराइज व वाजिबात से हम पीछे ना हटें। और याद रखिए, आप फराइज व वाजिबात में गाफिल नहीं हो सकते उस वक्त जब आप नवाफिल सुनन की पाबंदी करेंगे। जब आपकी कोताही नवाफिल में होगी, सुन्नतों में जब आपकी कोताही होगी, तब वाजिबात व फराइज में कोताही होने लगेगी। तो हमें चाहिए कि हम वाजिबात व फराइज के साथ साथ सुन्नतों की पाबंदी करें। क्यों? आपको वह हदीस याद होगी कि कल क़यामत के रोज जब हिसाब व किताब हो, जब हिसाब लिया जाएगा, तो उस वक्त जब बंदों के फराइज व वाजिबात में कोई कमी रह जाएगी, कोई नुक्स होगा, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों से क्या कहेंगे कि मेरे इस बंदे के नवाफिल और सुनन चेक करो, देखो अगर वो हैं, सुनन और नवाफिल हैं, तो वहां से कुछ लेकर इसको कंप्लीट कर दो, इसको पूरा कर दो। तो सुभान अल्लाह, हम सबको चाहिए कि हम इबादतों में कभी भी पीछे ना रहें। जी हां, बिलखसूस वाजिबात में। दूसरी बात यह है कि मौत की तैयारी के लिए हम मौत को ज्यादा से ज्यादा याद करें। और मौत को ज्यादा से ज्यादा याद करने के लिए अभी थोड़ी देर पहले जो बातें हुई, उन बातों को हम अपनी जिंदगी में लागू करें। तीसरी चीज जिसके जरिए से हम मौत के लिए तैयारी कर सकते हैं, वो ये है कि तौबा नसूहा, सिद्क दिल से तौबा कर लें। हम तौबा में कभी पीछे ना रहें, तौबा में पीछे ना रहें। जैसा कि थोड़ी देर पहले आपने सुना कि शैतान आपके दिल और दिमाग में ये बात डालेगा कि तेरा तो अभी वक्त है, अभी तेरी उम्र क्या हुई है, तौबा कर लेगा बाद में, अभी थोड़ा इंजॉय कर ले, अभी तू ऐश व इशरत की जिंदगी गुजार ले, उसके बाद तू तौबा कर लेगा। सुभान अल्लाह, ये शैतान का जो है फरेब है, धोखा है। हजरात, इंसान के लिए तौबा का दरवाजा उस वक्त तक खुला हुआ रहता है जब तक के उसकी मौत ना आ जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर क्या फरमाया कि इन्नमत्तौबतु अलल्लाही लिल्लज़ीना यअमलूना सूअ बिजहालह ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما। तौबा तो उन लोगों के लिए है जो क्या करें, अनजाने में कोई काम कर बैठे, कोई गलत काम कर बैठे, उसके बाद तौबा करने में ताखीर ना करें, जल्द से जल्द वो तौबा कर ले। उसके बाद वाली आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि तौबा उन लोगों के लिए नहीं है, وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن। उन लोगों के लिए तौबा नहीं है जो गलत काम करता है, जो गुनाह तो करता ही रहता है, लेकिन तौबा का ख्याल उस वक्त आता है जब मौत उसके पास हाजिर हो जाती है, हालत गरगरा में उसको तौबा याद आती है। तो सुभान अल्लाह, ऐसे वक्त में अल्लाह रब्बुल आलमीन आदमी से तौबा कबूल नहीं करता। हजरात, इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम सबको चाहिए कि हुस्न जन रखें। मौत की तैयारी किस तरह करें कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से हमेशा गुमान को, हमारी जो तमन्नाएं हैं, हमारी जो ख्वाहिश हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ जो आरजुएं हैं, उसको हमेशा हमेशा अच्छे अंदाज में रखें अपने दिल व दिमाग में। हम कभी बुरा ना सोचें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, उन्होंने फरमाया कि سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته بثلاثة أيام يقول। मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी मौत से तीन दिन पहले कहते हुए सुना कि لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله عز وجل عند الخاتمة। कि आदमी को मौत के वक्त ये गुमान रखना चाहिए कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से अच्छी तमन्नाएं रखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे
अल्लाह रब्बुल आलमीन मुआफ फरमा देंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन का अगर रहम नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से अगर मगफिरत नहीं है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तो मैं फंस जाऊंगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से मैं रहम की जो है ना आरजू करता हूँ। इस तरह से अपने दिल व दिमाग में आदमी सोचता रहे। इमाम अन्नवी रहमहुल्लाह जब इस हदीस की तशरीह फरमाते हैं, उन्होंने फरमाया कि हाद अल हदीस फीह तहदीर मिन अल कनूत व हस अल रजाई इंद अल खातिमा, कि इस हदीस के अंदर लोगों के लिए तहदीर है, तंबीह है, वार्निंग है कि वो मायूसी को अपने पास ना आने दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से आदमी को मायूस नहीं हो जाना चाहिए। फिर फरमाया कि वहसुन अला रजाई इंद अल खातिमा, कि आदमी को चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से अच्छी अच्छी उम्मीदें लगाएं। इस बात पर जो है ना उभारा गया है। उसके बाद का नुक्ता यह है हजरात, मौत की तैयारी के लिए कि हम अजाब कब्र को ज्यादा से ज्यादा याद करें, अजाब कब्र को हम ज्यादा से ज्यादा याद करें। कुरान मजीद के अंदर, अहादीस के अंदर जो बातें बयान की गई हैं उनको हम पढ़ें, उनको सुनें। उसके बाद आखिरी नुक्ता यह है मौत की तैयारी के लिए कि हम अपनी जिंदगी में जो है मुआमलात की सफाई से काम लें, आपसी मुआमलात जो हमारे दरमियान होते हैं उसको साफ रखें। इसका मतलब क्या है? कर्ज, जी हाँ, वसीयत वगैरह, इन तमाम चीज़ों को हम क्लियर रखें। अगर आपके जिम्मे कोई कर्ज अदा करना है तो आपको चाहिए कि उसको जल्द से जल्द अदा कर दें। अगर आपको वसीयत करनी है तो आप जल्द से जल्द वसीयत कर दें। बल्कि हदीस के अंदर तो ये फरमाया गया है कि आदमी वसीयत को लिख कर रखे, वसीयतनामा बना कर रखे कि मैं जब मर जाऊंगा तो मेरा फला, जी हाँ, जायदाद का फला हिस्सा इस काम के लिए इस्तेमाल करना वगैरह वगैरह, इसको वसीयत कहा जाता है। तो इन तमाम चीज़ों को आदमी जो है ना सही कर ले, उसको साफ करके रखे। हजरात, ये कुछ बातें थीं कि मौत की याद और उसकी तैयारी के लिए। रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको मौत की याद को ताज़ा करने की तौफीक दे। आमीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको मौत के लिए हमेशा हमेशा तैयार रहने की तौफीक दे। आमीन। बारकल्लाह बारकल्लाहु लना व लकुम फिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मिनकुम बर्रुर रऊफुर रहीम। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم آمين واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأعز وأتم وهم وأكبر والله أعلم بما تصنعون